मीडिया और एनजीओ के माध्यम से चलने वाले मातृत्व की आवाज़ प्रोग्राम की इस खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपके साथ महेश बहुगुणा और मेरी सहयोगी टीम आज महानगर मुंबई में है और महानगर मुंबई के अनेक मेरे सहयोगी जिनका कि मुझे साथ मिल रहा है। अभी हम छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल और मुंबई महानगर पालिका की बिल्डिंग के पास खड़े हैं। साथ ही साथ हम कई जगह शूट करने वाले हैं। बाईं तरफ है आज़ाद मैदान जिम खाना क्लब, जो कि बहुत ही फेमस और प्रसिद्ध क्लब है यहाँ का, उसके काफ़ी नज़दीक मेरे सहयोगी अनिल रॉय हैं। रॉय साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या बोलेंगे आप महानगर मुंबई के बारे में? आप लगातार यहाँ बने रहते हैं, क्या बोलेंगे आप वर्तमान हालात की यदि बात करूँ? थैंक यू सो मच सर। एक्चुअली मुंबई के बारे में क्या बताएंगे, जो जितना भी बताएंगे इतना ही कम है। आप बताइए मुंबई के बारे में, मुझे क्या बताना है? Yes, what would you like to tell after Corona? There was some restrictions, but there is no more restriction today. So what would you like to tell about? अभी देखिए कोरोना के बारे में, जो मुंबई में सबसे ज़्यादा कोरोना तो था ही, लेकिन जिस तरीके से महाराष्ट्र सरकार ने कोरोना को हैंडल किया था, क्लियरली उसका कल्पना नहीं कर सकते हम लोग। जिस तरीके से जो पैरामेडिक स्टाफ लोग हैं, पुलिस लोग हैं और डॉक्टर लोग सब मिलके जो कोरोना को किया था, जिसे हैंडल किया था, लेकिन आज अभी ऐसे देखने का बात मिल रहा है जो मुंबई में वो खुशारा ज़िंदगी वापस लौट रहा है। क्योंकि आज रोड पे बहुत सारे जिस तरीके से भीड़ भाड़ है, सब कुछ खुशहाल ज़िंदगी जी रहा है, फिर से वापस आ रहा है। Roy साहब, you are throughout a year in Mumbai. So how did you passes that critical timing when there was the restrictions and the रिस्ट्रिक्शन टाइम, उस टाइम में जो पासेस का बात करेंगे, उस टाइम में हम लोग को एक्चुअली जो मेडिकल इंडस्ट्री में है उसी को पास दिया गया था। yes. जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसके लिए परमानेंट पास दिया गया हुआ था। अभी तो सबके लिए जो डबल वैक्सीन हो गया है, मुंबई का जो लोकल ट्रेन का लफड़ा हो रहा था, अभी जो डबल वैक्सीन होने के बाद एक यूनिवर्सल पास मिल रहा है, जिसके लिए कोई यात्री अभी आराम से यातायात कर सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद। रॉय साहब है मेरे सहयोगी महानगर मुंबई में और कई मेरे और सहयोगी भी पहुँचने वाले हैं। दिखाते आपको वर्तमान हालात महानगर मुंबई की। जय हिंद, जय भारत। बहुत बहुत धन्यवाद।